अस्सलामुअलैकुम। हाउ आज मैं सिखाऊंगा हाउ टू मेक ऑन न्यू रिंगटोन। ओपन द गूगल एंड सेकंड search FTMR with own name like as FTM Alif Sama. Open the link and go download the ringtone. Go download folder. Open the ringtone. Okay, let's go and open the Google. Write the link यानी FDMR मैं अपने नाम को बना लेता हूँ यानी अलीफ सामा एंड सर्च। तो बहुत सारे लिंक आ जाएंगे। आपने सेकंड नंबर पर जो लिखा हुआ है डाउनलोड हाउ मिस्टर सामा प्लीज़ पिकअप हेलो मिस्टर सामा प्लीज़ पिकअप द फोन नेम, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर डाउनलोड का लोगो होगा, उसके ऊपर आपने क्लिक करना है। हेलो मिस्टर उसामा प्लीज पिक अप द फोन। उस पर आपने लेफ्ट क्लिक करके सेव एज कर लेना है उसको। गूगल उसको अपने थ्रू डाउनलोड कर देगा आपके डाउनलोड फोल्डर में। यूज़र में जाके डाउनलोड फोल्डर होगा वहाँ पे। फिर आपने ओपन द फोल्डर करके वहाँ पे जाके चेक कर लेनी कि डाउनलोड हुई कि नहीं। हेलो मिस्टर उसामा प्लीज पिक अप द फोन। हेलो मिस्टर उसामा प्लीज पिक अप द फोन। इससे ही आपको पता लग जाएगा ये डाउनलोड हो गया है। बहुत ही आसान था इसको डाउनलोड करना बनाना। इंशाल्लाह आपको समझ आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।